कॉन्गो जंगल, जहां जाने का मतलब मौत को सामने से दावत देने जैसा है। सेंट्रल अफ्रीका में मौजूद दुनिया के दूसरे सबसे बड़े इस रेन फॉरेस्ट में कुछ ऐसी डेंजरस स्पाइसीज पाई जाती है जिनके कारण यहाँ के फॉरेस्ट कमीशन ने जंगल में अकेले जाने से रोक लगा रखी है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के 7 देशों में फैला हुआ इस विशाल जंगल में 10,000 से भी अधिक खतरनाक स्पीसीज पाई जाती है, जिनमें से 30% जानवर तो मोस्ट डेंजरस एनिमल्स की लिस्ट में आते हैं। इस जंगल को रेन फॉरेस्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि अधिकतर समय यहाँ बारिश होती रहती है। ये जंगल इतना घना है कि किसी जगह पर तो सूर्य की रोशनी भी जमीन तक नहीं पहुंच पाती। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस जंगल में 1-2 नहीं बल्कि कुल 5 नेशनल पार्क हैं, जिन्हें संयुक्त राष्ट्र द्वारा विश्व धरोहर का दर्जा प्राप्त है। क्या ऐसे जंगल हर कॉन्टिनेंट पे होने चाहिए? कमेंट करके बताएं।